सब्सक्राइब कीजिए बजीज प्लांट चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि हमारी वीडियो आपके पास पहुंचती रहे सबसे पहले। और ये बिल्कुल अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अकरली और मैं आपको वेलकम करता हूँ बजीज प्लांट में। और साथ में उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने बजीज का बहुत अच्छी तरह ख्याल रख रहे होंगे। तो दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो बजीज को जो चर्बी लग जाती है वो क्यों लग जाती है और जो है इसका इलाज क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, जिससे हम जो है इनकी चर्बी को कम कर सकते हैं या जो है इसका जो है बचाव कर सकते हैं कि चर्बी इनको ना लगे। ठीक है, सो इस पर हम डिस्कस करेंगे। सो चर्बी क्यों लगती है? चर्बी जो है इस वजह से लगती है, हम इनको जो है ज़्यादा ऑयली चीज़ें यूज़ करवाते हैं, जो है चर्बी वाली चीज़ें यूज़ करवाते हैं। फिर क्या होता है, इनको चर्बी लग जाती है। ऑयल किन चीज़ों में होता है, चर्बी किन चीज़ों में होती है? जैसे आप इनको जो है सूरजमुखी के बीज जो है यूज़ करवाते हैं। अगर उनकी क्वांटिटी ज़्यादा होगी या आप उनको कंटिन्यू देते आएंगे तो क्या होगा, उनको चर्बी लग जाएगी। ठीक है, तो अभी गर्मियां हैं तो आपने जो है सूरजमुखी के बीज नहीं देने इतनी गर्मियों में। ठीक है, वैसे भी गर्मियां हैं, अगर गर्मियों में आप इनको जो है सूरजमुखी के बीज देंगे तो इनको चर्बी भी लग जाएगी और इनको गर्मी भी ज़्यादा लगेगी। ठीक है, तो गर्मियों में आपने सूरजमुखी के बीज जो है नहीं देने। और दूसरा ये, अगर आप जो है इनको चावल देते हैं वो चावल भी जो है शेड्यूल के मुताबिक दें। अगर शेड्यूल के मुताबिक नहीं देंगे, आप जो है कंटिन्यू चावल को यूज़ करवाते आएंगे, डेली यूज़ कराएंगे या एक एक दिन के जो है वक्फे से यूज़ कराएंगे, तब क्या होगा, इनको चर्बी लग जाएगी। या जो है जो मकई होती है, मकई में भी फैट होता है, वो भी अगर आप कंटिन्यू यूज़ करवाएंगे तब भी इनको फैट लग जाएगा। तो एक जो है शेड्यूल बना लें आप, शेड्यूल के मुताबिक आप इनको हफ्ते में 2 बार यूज़ करवा सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा करवाएंगे तो इनको जो है चर्बी लग जाएगी। ठीक है, और दूसरा ये कि इनके जो है केज का साइज़ जो है थोड़ा बड़ा होना चाहिए। अगर केज का साइज़ छोटा होगा तो तब क्या होगा, तब भी इनको चर्बी लग सकती है। अगर केज छोटा होगा, केज आपने कम से कम 2x2 का लेना है। अगर जो है इससे भी आप छोटा लेंगे, हांडी भी उसमें लगाएंगे, तो फिर क्या होगा, यकीनन उसको चर्बी लग जाएगी। और चर्बी अगर लग गई तो वो जो है ब्रीड जो है मुश्किल वो करती हैं। तो इसका ख्याल रखना है। और आप अगर चाहते हैं हमारे बजीज को जो है चर्बी ना लगे या जिसको लग गई है उसको जो है चर्बी को कम करना चाहते हैं, तो आप जो है ऐसा करें कि आप एप्पल साइडर ले लें। एप्पल साइडर जो है एक विनेगर है, आपको किसी भी मार्केट से मिलेगा। आप मार्केट में जाएं, उनसे कहें कि हमें एप्पल साइडर विनेगर दे, वो आप इनको यूज़ करवाएं। वो एक पानी होता है, वो आप यूज़ करवाएं। जो पानी में भी यूज़ करवा सकते हैं, अगर जो ऐसे आप यूज़ करवाएं तब भी आप यूज़ करवा सकते हैं। वो अगर आप जो एप्पल साइडर इनको यूज़ करवाते आएंगे तो वो क्या करेगा, वो इनकी चर्बी को ख़त्म करता जाएगा। अगर जो इनको चर्बी है तो वो ख़त्म करेगा, अगर चर्बी इनको नहीं है तो वो चर्बी को आने नहीं देगा। ठीक है, तो एप्पल साइडर विनेगर आप ले लें अगर आप जो है चाहते हैं कि हमारे बजीज को जो है चर्बी ना लगे, तो वो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये था मेरा आज का टॉपिक। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ऐसे ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दुआ में याद भी अमानिल्लाह।